तो दोस्तों आपके फ़ैन में ऐसे प्रॉब्लम आ रहा है, तो दोस्तों ये हमारा BLDC फ़ैन में बीप साउंड का प्रॉब्लम है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम आपके BLDC फ़ैन में आए तो आपको क्या करना है, देखिए दोस्तों, पहले आप रिमोट पेयरिंग है कि नहीं है पहले देख लीजिए, उसके बाद इसको आप रिपेयर करने को दे सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप रिपेयर करने को देंगे या फिर आप खुद इसको रिपेयर करेंगे वो बात अलग है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, आपका जो फ़ैन है दोस्तों, पहले आप लोगों को इसको खोलना होगा, ठीक है दोस्तों। इसको खोलने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो रिमोट है उसके बाद आपको पेयरिंग करना होगा। ऑफ कर दीजिए पहले, उसके बाद आप 1 प्रेस करेंगे तो आपका जो अगर पेयरिंग नहीं है तो पेयरिंग हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आपको कैसे इसको सही करना है, देखिए दोस्तों, अगर आपका रिमोट भी सही है और आपका फ़ैन में ऐसे ब्लिंक आपका जो बीप साउंड आ रहा है दोस्तों, तो इस तरह से आपको इसको ठीक कर सकते हैं जैसे मैं बता रहा हूँ दोस्तों। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए, चैनल पर बात तो सब्सक्राइब कर लिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं BLDC फ़ैन का PCB है दोस्तों। यहाँ पे PCB ही ख़राब होता है दोस्तों, कोई और प्रॉब्लम नहीं होता है। तो दोस्तों मैंने इस PCB को रिपेयर किया, पहले इसका पावर सप्लाई ख़राब था। तो दोस्तों इसमें ब्रिज रेक्टिफायर यानी कि डाउट ख़राब था, जो ब्रिज रेक्टिफायर रहता है वो उसको डाउट भी बोलते हैं दोस्तों। तो इस डाउट ख़राब था दोस्तों, उसको मैं बदल दिया और पावर सप्लाई ओके हुआ। उसके बाद यहाँ पे हमारा बीप साउंड आ रहा था दोस्तों। तो दोस्तों इसको कैसे सही करना है, देखिए दोस्तों। तो यहाँ पे सही करने के लिए आपको पहले आप लोगों को पावर सप्लाई चेक करना है इन तीनों कैपेसिटर पे सही वोल्टेज आना चाहिए, यानी 24 वोल्ट यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है, एक कैपेसिटर में। तो यहाँ पे आपका 24 वोल्ट या फिर 18 वोल्ट आना चाहिए, 18 वोल्ट से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको इसको चेक करके अगर यहाँ पे आ रहा है दोस्तों, आपको क्या करना है, तो यहाँ पे एक में भी अगर वोल्टेज नहीं आ रहा है, वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, तो आपका ऐसा बीप साउंड आएगा दोस्तों। तो दोस्तों उसके बाद दोस्तों आप लोगों को चले जाना है कहाँ पे, तीनों मॉसफेट को चेक करना है कि यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर वोल्टेज यहाँ पे एक भी मॉसफेट पे नहीं आ रहा है तो मान लीजिए इसमें आपका रजिस्टर ख़राब है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बैक साइड पे एक रजिस्टर लगा है R120 का। तो दोस्तों यहाँ पे 120 का, ठीक है, R120 का। तो इस मॉसफेट को इस रजिस्टर को आपको खोलना है, उसको चेक करना है। यहाँ पे बीप साउंड आना चाहिए इस रजिस्टर पे। अगर बीप साउंड नहीं आ रहा है तो आपका जो रजिस्टर है वो ख़राब हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों इसको आपको बदल देना है, नया लगाना है। तो नया लगाने से आपका जो बीप साउंड है हट जाएगा दोस्तों, ठीक है, 100% हट जाएगा। तो यहाँ पे ये मेरा जो R120 है वो ख़राब हो चुका था, तो मैं इसको निकालूंगा और इसको नया लगाऊंगा। तो और भी प्रॉब्लम होता है दोस्तों। यहाँ पे क्या है, देखिए दोस्तों, ये 3 तार हैं दोस्तों, इन तीनों तार में लूज कनेक्शन होने से यानी कि आपका जो तार है वो डिस्कनेक्ट है या फिर आपका जो ट्रैक है वो टूट चुका है क्या, वो देखना है आपको। उसके बाद आप लोगों को इसको लगाना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैंने जो यहाँ पे बीप साउंड आने का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कैसे ठीक करना है, देखिए दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक R90 का यानी कि 900 का एक रजिस्टर है मेरे पास। तो मेरे पास R120 का नहीं था, तो मैं मार्केट में भी खोजा तो नहीं मिला, तो ऑनलाइन मैंने इसको निकाला हूँ, ठीक है, ऑनलाइन इसमें परचेस किया हूँ। तो उसके बाद 1-2 दिन में आ जाएगा, उसको आप बाद में आपको दिखा दूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास है R90 का एक रजिस्टर। तो इस रजिस्टर को हमको निकालना है और यहाँ पे इसको सोल्डरिंग करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं इसको एक रजिस्टर 1 ohms का लगा के दिखा था, तो यहाँ पे कोई काम नहीं आया। तो इस वाले रजिस्टर को R120 का रजिस्टर यहाँ पे लगना चाहिए या फिर R90 का भी हो सकता है दोस्तों। तो मैं R900 का यहाँ पे रजिस्टर लगाऊंगा, तो 90 का बोल रहा हूँ, 900 का, तो यहाँ पे 900 का, ठीक है। तो 900 का एक रजिस्टर लगाऊंगा और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को चालू करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको एक चेक करने के लिए लगाया हूँ दोस्तों। यहाँ पे आप R120 का आपको रजिस्टर लगाना है ताकि आपका फैन स्पीड चले। तो यहाँ पे आप मेरा जो R900 का जो है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा हिल रहा है। तो यहाँ पे फैन चलेगा लेकिन इतना स्पीड भी नहीं चलेगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना है कि आप इसमें R120 का लगाना है। तो मैं R900 का लगाया हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा फ़ैन चलता है कि नहीं चलता है देखेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैं ये सभी कनेक्शन कर दिया हूँ। तो इसके बाद आप लोगों को चालू करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा फ़ैन चालू हो चुका है। आज के लिए इतना है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कुछ भी जानकारी सही हो तो आपको प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, खुश रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।